हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ज्ञान ध्यान। तो बच्चों, आज हम करेंगे 40 बर्ड्स नेम एंड विद साउंड, यानी 40 पक्षियों के नाम और उनकी आवाज़ें इंग्लिश और हिंदी में। तो बच्चों, जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखो। तो बच्चों, ये है क्रो, CROW, क्रो। क्रो मीन्स कौवा। तो बच्चों, क्रो की साउंड कैसे होती है? तो बच्चों, ये है पैरेट, PARROT, पैरेट। पैरेट मीन्स तोता। पैरेट की साउंड कैसी होती है? तो बच्चों, ये है पीकॉक, PEACOCK, पीकॉक। पीकॉक मीन्स मोर, मोर। पीकॉक मीन्स मोर। तो बच्चों, पीकॉक की साउंड कैसी होती है? तो बच्चों, ये है सीगल, CEAGULL, सीगल। सीगल मीन्स सीगल। तो बच्चों, ये है सीगल। सीगल की साउंड कैसी होती है? तो बच्चों, ये है पीजन, PIGEON, पीजन। पीजन मीन्स कबूतर, कबूतर, कबूतर। तो बच्चों, पीजन की साउंड कैसी होती है? तो बच्चों, अब बताओ, ये कौन सा बर्ड है? हैन, HEN, हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। हैन मीन्स मुर्गी। तो बच्चों, हैन की साउंड बताओ कैसी होती है? तो बच्चों, ये है डक, DUCK, डक, डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। डक मीन्स बतख। तो बच्चों, डक की साउंड कैसी होती है? तो बच्चों, ये है फ्लैमिंगो, FLAMINGO, फ्लैमिंगो। फ्लैमिंगो मीन्स राजहंस। फ्लैमिंगो की साउंड पहचानो। तो बच्चों, अब बढ़ते हैं। ये है पेंगुइन, PENGUIN, पेंगुइन। पेंगुइन, पेंगुइन। तो बच्चों, पेंगुइन की साउंड कैसी होती है? तो बच्चों, ये है रूस्टर, ROOSTER, रूस्टर। रूस्टर मीन्स मुर्गा। रूस्टर मीन्स मुर्गा। तो बच्चों, पहचानो रूस्टर की साउंड। तो बच्चों, ये है वुडपेकर, WOODPECKER, वुडपेकर। वुडपेकर मीन्स कटफोड़वा। वुडपेकर की साउंड पहचानो बच्चों। तो बच्चों, अब ये कौन सा बर्ड है? ये है कीवी, KIWI, कीवी, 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 कीवी। तो बच्चों, कीवी की साउंड पहचानिए।
तो बच्चों अब बताओ ये कौन सा बर्ड है? ये है वल्चर। VULTURE वल्चर। वल्चर मीन्स गिद्ध। वल्चर की साउंड बच्चों जानते हैं कैसी होती है? तो बच्चों अब ये कौन है? ये है पेलिकन। PELICAN पेलिकन। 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 तो बच्चों पेलिकन की साउंड कैसी होती है? तो बच्चों अब बताओ ये कौन सा बर्ड है? ये ऑस्ट्रिच। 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 ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। ऑस्ट्रिच मीन्स शुतुरमुर्ग। तो ऑस्ट्रिच की साउंड कैसी होती है? तो बच्चों ये है आउल। OWL आउल। आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। आउल मीन्स उल्लू। तो बच्चों आउल की साउंड जानते हैं कैसी होती है? पहचानो। तो बच्चों ये कौन सा बर्ड है? ये है ईगल। EAGLE ईगल। ईगल को हिंदी में गरुड़ कहते हैं। ईगल मीन्स गरुड़। तो बच्चों पहचानो ईगल की साउंड। तो बच्चों ये है स्वान। SWAN स्वान। स्वान। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। स्वान मीन्स हंस। तो बच्चों स्वान की साउंड कैसी होती है? तो बच्चों ये कौन सा बर्ड है? ये है कुकू। CUCKOO कुकू। कुकू मीन्स कोयल। कुकू मीन्स कोयल। तो कुकू की साउंड पहचानिए बच्चों। तो बच्चों ये है क्रेन। CRANE क्रेन। क्रेन। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। क्रेन मीन्स सारस। आइए जानते हैं क्रेन की साउंड। तो बच्चों ये है हमिंग बर्ड। HUMMINGBIRD हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड को हिंदी में गुंजन पक्षी कहते हैं। तो बच्चों आइए हमिंग बर्ड की साउंड जानते हैं। तो बच्चों अब ये है किंगफिशर। KINGFISHER किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में राम चिरैया कहते हैं। किंगफिशर मीन्स राम चिरैया। तो बच्चों इसकी साउंड कैसी होती है? तो बच्चों ये है रॉबिन। ROBIN रॉबिन। रॉबिन। तो बच्चों रॉबिन की साउंड जानते हैं कैसी होती है? पहचानो। तो बच्चों अब ये है बुलबुल। BULBUL बुलबुल। बुलबुल। तो बच्चों बुलबुल की साउंड कैसी होती है? तो बच्चों
अब ये कौन सा बर्ड है? ये है मैना, MYNAH, मैना, मैना। तो मैना की साउंड जानते हैं कैसी होती है? तो बच्चों, अब ये कौन सा बर्ड है? ये है हॉर्नबिल, हॉर्नबिल। हॉर्नबिल को हिंदी में धनेश पक्षी कहते हैं। तो बच्चों, हॉर्नबिल की साउंड जानते हैं? तो बच्चों, ये कौन सा बर्ड है? ये है क्वेल, QUAIL, क्वेल। क्वेल को हिंदी में बटेर बोलते हैं। क्वेल मीन्स बटेर। तो बच्चों, इसकी साउंड पहचानिए। तो बच्चों, अब ये है हमारा होपी, HOOPOE, होपी। होपी को हिंदी में घेरा पक्षी कहते हैं। तो बच्चों, इसकी साउंड पहचानते हैं? तो बच्चों, ये कौन सा बर्ड है? ये है टर्की, TURKEY, टर्की। टर्की को हिंदी में पेरू कहते हैं, पेरू। तो बच्चों, टर्की की साउंड आइए जानते हैं। तो बच्चों, अब बताइए ये कौन सा बर्ड है? ये है हमारा रोजेला, रोजेला, रोजेला। तो बच्चों, रोजेला की साउंड को पहचानते हैं? तो अब पढ़ते हैं ये कौन सा बर्ड है? ये है बच्चों थ्रेशर, THRASHER, थ्रेशर, थ्रेशर। तो बच्चों, आइए जानते हैं थ्रेशर की साउंड। तो बच्चों, अब बताइए ये कौन सा बर्ड है? ये है टिट बर्ड, टिट बर्ड। तो बच्चों, टिट बर्ड की साउंड को पहचानते हैं? तो बच्चों, अब बताइए ये कौन सा बर्ड है? ये है ब्लू जे, BLUEJAY। ब्लू जे को हिंदी में जय पक्षी बोलते हैं। तो बच्चों, आइए जानते हैं ब्लू जे की साउंड। तो बच्चों, अब ये कौन सा बर्ड है? ये है मोकिंग बर्ड, मोकिंग बर्ड, मोकिंग बर्ड। तो बच्चों, मोकिंग बर्ड की आवाज को हम पहचानते हैं। तो बच्चों, अब ये है ग्रीन फिंच, GREENFINCH, ग्रीन फिंच। तो बच्चों, आइए ग्रीन फिंच की साउंड को पहचानते हैं। तो बच्चों, ये कौन सा बर्ड है? ये है कार्डिनल, CARDINAL, कार्डिनल, कार्डिनल। तो बच्चों, कार्डिनल की साउंड को पहचानते हैं? तो बच्चों, अब ये है हमारा बुजी। कौन सा बच्चों? बुजी।
बजी को हिंदी में बुगी पक्षी बोलते हैं। बजी मीन्स बुग्गी पक्षी। तो बच्चों बजी की साउंड कैसी होती है? बच्चों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू।